नेताओं से लेके राजनेताओं और बॉलीवुड एक्टर, कार्टून कैरेक्टर सबकी आवाज निकालता हूँ। तो सबसे पहला, जैसा कि अब हमारे कार्यक्रम की शुरुआत करता हूँ मिमिक्री से। तो मोदी जी अगर कार्यक्रम में आ जाए तो किस प्रकार से कहेंगे मोदी जी, तो सुनिएगा। सबसे पहला मोदी जी के लिए बोलते हैं। अब हमारे सामने भारत के प्रधानमंत्री यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी आने वाले हैं। तो मोदी जी सबसे पहला, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मेरे प्यारे देशवासियों, आज यहाँ पे आए हमारे आज के मुख्य अतिथि, मैं उन सबका स्वागत करना चाहता हूँ। और मेरी प्यारी जनता, मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी यहाँ पे आए, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियों, अब एक दिन का किस्सा सुनाता हूँ आपको कि एक दिन प्रधानमंत्री मोदी जी की रैली हो रही थी। अब रैली में हुआ क्या, एक छोटा बच्चा था मोदी जी की रैली में। तो सुनिए कैसे बोले मोदी जी। देखिए, एक दिन मेरी रैली हो रही थी, वहां रैली में एक छोटा बच्चा आया था और बच्चा लगा हुआ था मोदी हो, मोदी हो, मोदी हो। वहां पे बच्चा मोदी मोदी लगा था, साथ में बच्चे की माता जी भी थी। मैं वहां पे गया, मैंने बोला आपका बच्चा तो बहुत ही बढ़िया है, मोदी मोदी कर रहा है। बच्चे की माता जी ने कहा, देखिए भाई साहब, मेरा बच्चा मोदी मोदी नहीं, गोदी गोदी कर रहा है। मित्रों, मैं हैरान हो गया। मुझे लेकिन बाद में सूत्रों के हवाले से खबर मिली कि बच्चा तो मोदी मोदी कर रहा था, बच्चे की माँ कांग्रेस पार्टी से निकली। भाई बहनों, अच्छा, अब हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी